गली के कुत्ते वर्सेस पालतू कुत्ते। वेल तो गली के कुत्ते एक प्रकार के होते हैं, वहीं पालतू कुत्ते कई प्रकार के। पालतू कुत्तों को खरीदने में लगते हैं हजारों रुपए, वहीं गली के कुत्तों को तो कोई फ्री में भी ना पूछे। तो गली के कुत्तों को पसंद करने वाले लाइक करो और पालतू कुत्तों को पसंद करने वाले भी लाइक करो। चलो देखते हैं कौन जीतता है। गली के कुत्ते रात में शेर बनते हैं, वहीं पालतू कुत्ते सिर्फ अपने मालिक के सामने। दोनों निकम्मे, पॉइंट किसी को नहीं। गली के कुत्ते कचड़े में सड़ते मिल जाएंगे, लेकिन पालतू कुत्ते एसी रूम के सोफे पर। गली के कुत्ते सिर्फ प्यार के भूखे रहते हैं, वहीं पालतू कुत्ते लेग पीस के। वैसे आपको कौन पसंद है, कमेंट करके बताओ।